दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको हायर के रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट चेंज करने का पूरा तरीका बताऊंगा। आपने वीडियो पूरी देखनी है तो आपको ये मैं बहुत ही आसान तरीके से समझा दूंगा। सबसे पहले दोस्तों आपने फ्रिज को अपने बंद रखना है 4-5 घंटे और इसका नीचे वाला दरवाजा खोल देना है ताकि बर्फ पूरी तरह से मेल्ट हो जाए, वरना हमारा जो पुराना थर्मोस्टेट होगा उसकी वैल्यू जो है वो ट्यूब से नहीं निकलेगी, वो फ्रीज हुई होगी। तो सबसे पहले दोस्तों आपने इसकी नॉब उतारनी है और इसके बाद ये इसका जो थर्मोस्टेट है इसकी जो नेट है इसको आपने खोल लेना है। स्टेप बाय स्टेप होगा तरीका दोस्तों। और इसके बाद जो है आपने क्या करना है कि जो आपके थर्मोस्टेट का बॉक्स है उसका जो स्क्रू है वो आपने खोल लेना है। स्क्रू खोलने के बाद दोस्तों आपने इसको थोड़ा सा पीछे की तरफ जो है इसको खींचना है तो ये हमारा थर्मोस्टेट बाहर आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपने क्या करना है कि सबसे पहले इसकी बैलो निकाल लेनी है। जो ये वही बैलो है जिसका मैं आपको बता रहा था कि अगर आपके फ्रिज में फ्रीज होगा, ठंडक ज्यादा होगी तो ये फिर अंदर लाक हुई होती है, ये नहीं निकलती। इसलिए आप अपने फ्रिज को पहले से बंद रखना जब आपने थर्मोस्टेट चेंज करना होगा। तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं आपको इसके कनेक्शन समझा देता हूँ और इसके वायरिंग का जो है वो भी आपको बता देता हूँ। जो हमारी ब्राउन तार आ रही है ये हमारी मेन तार आ रही है पावर की। इसके साथ जो ब्लैक तार लगी हुई है ये हमारी लाइट का कनेक्शन है जो यहाँ से जा रहा है, और दूसरा जो है ये हीटरों को और कंप्रेसर को यहीं से हमारे कनेक्शन जा रहा होता है। ब्राउन तार हमारी जो है वो 6 नंबर पे लगी होती है और इसके साथ H लिखा होता है। जो व्हाइट तार है हमारी सिंगल, ये हमारे हीटर की एक तार है और यहाँ पे 3 नंबर लिखा होता है और साथ L का जो है वो लिखा होगा अल्फाबेट। इसके बाद दोस्तों ये जो हमारी नज़र आ रही है येलो और ग्रीन तार, ये हमारी अर्थ की तार है। ये हमेशा अर्थ का जो है वो होता है कलर। इसके साथ दोस्तों हमारी 2 तारें और बचती हैं, रेड और ब्लैक। वो हमारी कंप्रेसर की तारें हैं, वो C नंबर पे लगा होता है और वो 4 नंबर वहाँ पे लिखा होता है C अल्फाबेट के साथ। तो दोस्तों ये हमने पुराना थर्मोस्टेट निकाल लिया है। वायरिंग का कनेक्शन का जो तारें मैंने आपको सारी बता दी हैं। ये वाली हमारी कंप्रेसर की और हीटर की तार है रेड और ब्लैक। ये हमारी अर्थ की तार है येलो और ग्रीन, और ये सिंगल वाइट जो है ये भी हमारी हीटर की तार है, और ये हमारी मेन तार है ब्राउन, और जो इसके साथ ब्लैक लगी हुई है ये हमारी मेन और लाइट का कनेक्शन है। तो ये सीधा सीधा दोस्तों हमारा ये इसकी जो वायरिंग है। इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि जो नया थर्मोस्टेट आप लेके आए होंगे वो आपने इसको खोल के तो आपने जो इसकी बैलो है वो इसके ट्यूब में जो है डाल देनी है। यहाँ पे दोस्तों आपने ये चीज़ देखनी है कि ये ट्यूब में जितनी जा सकती है बैलो आपने इसको दबा के इसके अंदर ये डाल देनी है, क्योंकि ये जितना ये अपनी जगह पे सही बैठेगी तो आपका फ्रिज जो है जल्दी जो है कूलिंग पूरी करने के बाद ऑटोमेटिकली ट्रिप करेगा और उसका जो आपको फायदा होगा कि आपकी बिजली की भी बचत होगी। तो दोस्तों कनेक्शन वही है जो आप खोल रहे थे पहले। बेशक आप खोलने से पहले एक दफ़ा तस्वीर बना लें इसकी ताकि आपको भूल ना जाए, वरना जो है मैंने आपको कनेक्शन तो वैसे भी सारे बता ही दिए हैं, सेम ही कनेक्शन होंगे आपके। ब्राउन जो है आपकी मेन है और ब्लैक जो है ये आपकी जो है वो ब्लैक और रेड ये आपके कंप्रेसर की है, और जो वाइट है ये आपकी सिंगल हीटर की तार है। तो इसी तरह दोस्तों आपने कनेक्शन कर लेनी है और वापस अपना थर्मोस्टेट जो आपने नया लगाया है इसको जो है इस बॉक्स में ये नेट आप हैंड टाइट कर लें। इसके बाद जो इसका लॉक है बॉक्स का वो उसमें बिठाएं और इसको पुश करके अपनी जगह पे बिठा दें। बैलों को जो है थोड़ा सा जो है आप मोड़ लें, अगर ये फालतू है तो हल्की सी जो है ये बैंड हो जाएगी, इससे कोई मसला नहीं होगा दोस्तों। तो इसको अपनी जगह पे आपने एक दफ़ा सेट कर देना है तो फिर इसमें ये कोई इशू नहीं होता, ये अपनी जगह पे बैठा रहता है। यहाँ पे दोस्तों आपने स्क्रू को जो है वो अंदर से इसका जो सुराख है इसको बराबर करके इसके ऊपर स्क्रू लगा देना है। स्क्रू लगाने के बाद दोस्तों हम जो अपना जो थर्मोस्टेट का जो हमारा नेट था उसको भी टाइट कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि जो आपकी थर्मोस्टेट की नाब है इसका कट और थर्मोस्टेट की जो शाफ्ट है इसका कट आपने बराबर रख के ये इस पे लगानी है नाब, अदरवाइज ये नाब आपकी टूट जाएगी और जो है सारा काम गड़बड़ हो जाएगा, नाब मिलती भी नहीं दोबारा। यहाँ पे दोस्तों आपने जब ये सारा काम मुकम्मल कर लेना है तो आपने थर्मोस्टेट को यहाँ पे 0 पे करना है और आपको टिक की आवाज़ भी आएगी। फिर आपने फ्रिज की पावर ऑन करनी है और आप देखेंगे कि सिर्फ लाइट ऑन होगी, कंप्रेसर नहीं चलेगा। कंप्रेसर तब चलेगा जब आप इसको 0 से आगे लेके जाएंगे 1, 2 या 3 नंबर पे। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि जो आपकी कूलिंग की सेटिंग है वो है आपकी 1 पे कम होगी और 7 पे ये ज्यादा होगी। अगर आपको ज्यादा कूलिंग नहीं चाहिए तो आप 1 या 2 नंबर पे रखें, और गर्मी में ज्यादा कूलिंग चाहिए तो आप फिर 4 या 5 नंबर पे रखें। ये इसकी बेस्ट होती है सेटिंग। तो ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत है।